ठट्टा कैटी बंदर के करीब हजामड़ू क्रैक में तेज हवाओं के सबब 3 कश्तियां डूब गईं। कश्तियों में 16 माहीगीर सवार थे। मैरीटाइम सिक्योरिटी ने 4 अफराद को जिंदा बचा लिया। 12 अफराद की तलाश जारी है। तफसीलात जानने के हमारे साथ मौजूद हैं सैयद गुलशाह। गुलशाह, बताइएगा। जी, मैं आपको बताता चलूं कि 16 अफराद इस कश्ती में सवार थे। अल सिद्दीक के नाम से ये उनकी कंपनी है जिनकी ये कश्तियां हैं। ये तेज हवाओं के सबब जो है कश्ती जो है वो बीच से क्रैक हो गई थी, जिसके सबब जो है इसमें 16 अफराद सवार थे जो डूब गए, जिसमें से 5 अफराद को जो खुद तैर के समंदर से बाहर आ चुके हैं उनको बचा लिया गया है। उनको रूरल हेल्थ सेंटर घोड़ाबाड़ी मुंतकिल केटी बंदर भेज दिया गया है उनकी तिब्बी इमदाद के लिए, क्योंकि कुछ अफराद जो बाहर निकले वो जख्मी थे, जबकि दूसरे जो 11 अफराद हैं उनकी तलाश जारी है। पाक मेरीन की तरफ से कोशिशें की जा रही हैं, जिले इंतजामिया की तरफ से कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन तेज हवाओं के सबब रेस्क्यू में सख्त मुश्किलात का सामना है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। 24 न्यूज़।